हम इस पार्ट में स्लाइम दिखाएंगे और दूसरे पार्ट में हम ये बताएंगे कि स्लाइम बनाते कैसे, और तीसरे पार्ट में हम बताएंगे कि एक्टिवेटर कैसे बनाते हैं स्लाइम का। और ये बस 2 मिनट में होता है, इतनी चीज़ ही नहीं लगती। तो ये देखिए, ये हमारी स्लाइम, ये अभी हमने अभी अभी बनाई है, इसलिए इतना हो नहीं रहा। और इसको ना एक डब्बे में पैक करके रखिए 1-2 घंटा, तो फिर ये हो जाएगा। ये देखिए स्लाइम, तो ये बहुत सॉफ्ट बनी हुई है। मुझे हमको लग पुक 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 चप चप आवाज आती है, ऐसा हो सके। तो गाइस, ये हम दूसरे पार्ट में बताएंगे। अब बाय बाय।